अर्रहमान अल्लमल कुरआन खलक़ल इंसान अल्लमहुल बयान। अस्सलामुअलैकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक टू माय चैनल। जी, आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी नज़ला ज़ुकाम और खांसी की लेकर आई हूँ। मैं आप लोगों को चैलेंज करती हूँ कि अगर आप मेरी इस रेसिपी को ट्राई करेंगे तो शायद मेडिसिन से इतनी जल्दी फ़र्क ना पड़े, लेकिन इस रेसिपी को ट्राई करने से आपको बहुत ही जल्दी फ़र्क पड़ेगा। जादुई तरीके से ये आप लोगों के नज़ला ज़ुकाम और खांसी को बेहतर कर देगी। स्टार्ट करने से पहले जल्दी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, इसको लाइक कर दें और शेयर कर दें। इसके लिए मैंने सॉस पैन में 2 मग भर के पानी के लिए हैं। आप लोग इसको सॉस पैन में डालिएगा, मैं इसको फ्राइंग पैन में इसलिए डाल रही हूँ ताकि मुझे आप लोगों को क्लियर वीडियो में दिखाना है, आप लोगों को ताकि क्लियर नज़र आए, इसलिए मैंने फ्राई पैन लिया है। अब जब इसमें एक बॉयल आ जाएगा, पानी के अंदर उबाले आ जाएंगे, तो फिर इसके अंदर हमने डालना है अदरक। 2 छोटे टुकड़े अदरक के डालेंगे। अदरक सांस की नाली की सफाई करता है, एंटीबैक्टीरियल होता है, इसलिए बहुत ज़बरदस्त है। अब इसमें हम 1 टुकड़ा दालचीनी का डालेंगे। दालचीनी इतनी ज़बरदस्त चीज़ है कि अगर आपका गला खांसी की वजह से दर्द हो रहा है तो अगर ये आप लेंगे तो ये एंटीबैक्टीरियल है और ये आपके गले की सफाई करेगा और दर्द को बेहतर करेगा। अब इसके बाद जो नेक्स्ट चीज़ इसके अंदर जाएगी वो इसमें होगा लौंग। लौंग भी जो है वो ये इसकी इस गले की सफाई करने के काम आता है, सांस में आसानी पैदा करता है, गले के दर्द को ये इतनी जल्दी ठीक करता है लौंग, कि जैसे कि कोई मेडिसिन आपने ली हो इस तरह फ़ौरन ये इफ़ेक्ट करता है। उसके बाद हम सब्ज़ इलायची के 4 दाने डालेंगे। ये मैं आप लोगों को 2 कप जो कहवा है ना उसकी रेसिपी बता रही हूँ 2 लोगों के लिए। सब्ज़ इलायची के 4 दाने डालेंगे। इलायची जो है वो बहुत ज़बरदस्त चीज़ है, इलायची से ना आपको सांस लेने में आसानी होगी। उसके बाद जो नेक्स्ट चीज़ जा रही है, ये तो अल्लाह ताला की ऐसी शानदार नेमत है कि अगर आप फर्स्ट टाइम इसको ट्राई करेंगे तो आप सोच में पड़ जाएंगे कि मैंने इसको पहले क्यों नहीं ट्राई किया। मलट्ठी इतनी ज़बरदस्त चीज़ है कि इससे सांस की नाली की सफाई हो जाती है और ये खाने में थोड़ी मीठी होती है और ये बहुत जादुई तरीके से आपके गले की प्रॉब्लम को ठीक करती है। जिन दिनों कोरोना था उन दिनों मैंने मलट्ठी का बहुत इस्तेमाल किया, घर वालों को भी बहुत कहवे में इस्तेमाल करवाया और ख़ुद भी बहुत इस्तेमाल किया। इससे बहुत जादुई तरीके से हमारा गला और चेस्ट पेन बहुत जल्दी इफ़ेक्ट पड़े, बहुत जल्दी ठीक हो गए। मलट्ठी के 2 छोटे टुकड़े हम इसमें डालेंगे। ये खाने में बहुत मीठी होती है। अब इसको हम कवर करके इसको पकाने रख देंगे। इसको हम लोगों ने हल्की आंच पे पकाना है। इतना हमने काटना है कि जो 2 कप हमने पानी डाला है ना वो 1.5 कप रह जाए और इसमें एक गोल्डन कलर आ जाए। अभी आप लोगों को शायद लाइट इफ़ेक्ट्स की वजह से कलर सही नज़र नहीं आ रहा, लेकिन इसमें अब इस टाइम एक बहुत प्यारा सा गोल्डन कलर आ गया है। जब बहुत प्यारा सा ज़बरदस्त सा गोल्डन कलर आ जाए, वो मलट्ठी की वजह से आएगा, तो फिर हम इसका मतलब है कि हमारा कहवा जो है वो रेडी हो गया है। आपने ये कहवा इस्तेमाल करना है और मुझे कमेंट सेक्शन में लाजमी बताना है कि आप लोगों के खांसी को, चेस्ट पेन को, फ्लू को इफ़ेक्ट पड़ा कि नहीं पड़ा। बहुत जादुई तरीके से ये प्रॉब्लम को ठीक करता है। फिर हम इसको कप में डालेंगे और इसमें जो लास्ट चीज़ जाएगी वो इसमें जाएगी हनी। शहद भी जो है वो हमारे गले के लिए बहुत अच्छा है, तो इसके अंदर मैं 2 टीस्पून हनी डालूंगी और इसको आपने इस्तेमाल करना है रात के टाइम। कोशिश करें इसको उस वक्त लें जब आप खाना खा के फ्री हो जाएं और सोने से पहले कुछ आपने ये लेना है और इसके बाद पानी नहीं पीना और कोई चीज़ नहीं खानी, क्योंकि ये हाजमे के तौर पे भी काम आएगा और आपके गले और चेस्ट पेन को ठीक करेगा। बच्चों को ये दें, फीडर में डाल के, बच्चों के इफ़ेक्ट पड़ेगा बहुत जल्दी। अब जल्दी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अपना बहुत ख्याल रखिएगा।